اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد روحانیت کا موسم بہار ماہ رمضان اللہ تعالیٰ کے فضل سے جاری و ساری ہے. اس بابرکت مہینے میں جماعت احمدیہ میں یہ طریق جاری ہے. جیسا اب آپ جانتے ہیں کہ دن کے اوقات میں درس القرآن ہوتا ہے جو آج کل ایم ٹی اے پر باقاعدگی کے ساتھ نشر ہوتا ہے. حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ کا درس ہوتا ہے. پھر اس کے بعد فجر کے وقت درس حدیث پیش کیا جاتا ہے مختلف مساجد میں. تو اس سلسلہ کا درس آج پیش کرتا ہوں. اور آج کے درس میں میں ضروری سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے قرآن کریم کے مرتبے اور مقام کا ذکر کیا جائے اور اس کی اولیت اور اس کی فوقیت اور اس کی افادیت کا بھی ذکر ہو تاکہ ہمیں پتہ لگے کہ سب سے مقدم ذریعہ ہدایت قرآن مجید ہے, اس کے بعد سنت ہے اور اس کے بعد حدیث ہے. جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی کتاب کشتی نوح میں ذکر فرمایا ہے. تو آپ کے ارشادات کے حوالے سے میں آج قرآن مجید کے مرتبے کے بارے میں اور اس کے مقام کے بارے میں چند باتیں پیش کرنا چاہتا ہوں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی کتب میں قرآن مجید کے بے شمار حوالے دیے اور بار بار ہر دینی مسئلے کے متعلق قرآن مجید نے جو رہنمائی فرمائی اس کا ذکر فرمایا. لیکن ایک بنیادی بات جو آج کے درس میں میں بیان کرنا چاہتا ہوں اور رمضان کے لحاظ سے بھی یہ بڑی متعلق بات ہے کہ قرآن مجید کا مقام کیا ہے اور اس کو باقی کتب ہدایت کے مقابل پر کس طرح فوقیت دی جاتی ہے. تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بڑی کھل کر بیان فرمائی, بڑے متعدد صفحات میں اس مضمون کو کھول کر بیان فرمایا کہ مسلمانوں کے لیے ہدایت کے اللہ تعالیٰ نے تین ذرائع رکھے ہیں. پہلا ذریعہ قرآن مجید کا ہے, دوسرا سنت نبوی کا ہے اور تیسرا حدیث کا ہے. تو اس لحاظ سے حضور نے اس مضمون کو خوب کھول کر بیان کیا اور ہمارے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم اس بات کو اچھی طرح جان لیں اور پہچان لیں. اور پھر اس رمضان میں تلاوت بھی ہوتی ہے, درس بھی سنے جاتے ہیں, ذاتی طور پر بھی دوست مطالعہ کرتے ہیں, تو اس وقت اس عرفا مقام کا ادراک ان کے ذہنوں میں پوری طرح ہونا چاہیے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ میں میں کچھ باتیں پیش کرتا ہوں. آپ نے فرمایا کہ میرا مذہب یہ ہے کہ تین چیزیں ہیں جو تمہاری ہدایت کے لیے خدا نے تمہیں دی ہیں. نمبر ایک, سب سے پہلے قرآن مجید ہے جس میں خدا کی توحید اور جلال اور عظمت کا ذکر ہے اور جس میں ان اختلافات کا فیصلہ کیا گیا ہے جو یہود اور نصارہ میں تھے. اسی طرح قرآن میں منع کیا گیا ہے کہ بجز خدا کے تم کسی چیز کی عبادت نہ کرو, نہ انسان کی, نہ حیوان کی, نہ سورج کی, نہ چاند کی, اور نہ کسی اور ستارے کی, اور نہ اسباب کی, اور نہ اپنے نفس کی. پھر آپ فرماتے ہیں کہ سو تم ہوشیار رہو اور خدا کی تعلیم اور قرآن کی ہدایت کے برخلاف ایک قدم بھی نہ اٹھاؤ. میں تمہیں سچ سچ کہتا ہوں کہ جو شخص قرآن کے 700 حکم میں سے ایک چھوٹے سے حکم کو بھی ٹالتا ہے وہ نجات کا دروازہ اپنے ہاتھ سے اپنے پر بند کرتا ہے. حقیقی اور کامل نجات کی راہیں قرآن نے کھولی اور باقی سب اس کے ذیل تھے, یعنی اس کے ماتحت تھے. آپ نصیحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ سو تم قرآن کو تدبر سے پڑھو
और उससे बहुत ही प्यार करो, ऐसा प्यार कि तुमने किसी से ना किया हो। क्योंकि जैसा कि खुदा ने मुझे मुखातब करके फरमाया है कि अल खैरु कुल्लुहु फिल कुरान, कि तमाम किस्म की भलाइयाँ कुरान में हैं, यही बात सच है। और फिर फरमाया कि तुम्हारी तमाम फलाह और नजात का सरचश्मा कुरान है। फिर इस मज़मून को और आगे बढ़ाते हुए उसके हजूर ने तशरीह बयान फरमाई है और फिर उसके बाद फरमाया कि दूसरा ज़रिया जो हिदायत का मुसलमानों को दिया गया है वो सुन्नत है, यानी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमली कार्रवाइयाँ जो आपने कुरान शरीफ के अहकाम की तशरीह के लिए करके दिखाई। मसलन कुरान शरीफ में बज़ाहिर नज़र पंचगाना नमाज़ों की रकात मालूम नहीं होती कि सुबह किस कदर है और दूसरे वक्तों में किस किस तादाद पर, लेकिन सुन्नत ने ये बात सब कुछ खोल कर बयान कर दी है। ये धोखा ना लगे, आप फरमाते हैं किसी को ये धोखा ना लगे कि सुन्नत और हदीस एक चीज़ है। ये बड़ा अहम मौजू है कि बाज़ नावाकिफ़ लोग कुरान को तो मुकाम समझते हैं लेकिन उसके बाद सुन्नत और हदीस को एक ही बात ख्याल करते हैं। हुज़ूर ने इसकी तरदीद फरमाते हुए बड़ी वजाहत से फरमाया है कि किसी शख्स को ये धोखा ना लगे कि सुन्नत और हदीस एक ही चीज़ें हैं। आपने फरमाया कि ये धोखा ना लगे कि सुन्नत और हदीस एक चीज़ है, क्योंकि हदीस तो 100-150 साल के बाद जमा की गई, मगर सुन्नत का कुरान शरीफ के साथ ही वजूद था। इससे सादा लफ्ज़ों में मुराद ये है, मैं अर्ज़ करता हूँ कि जूँ जूँ कुरान मजीद का नज़ूल होता गया और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन अहकाम को अपने अमल के ज़रिए सहाबा को दिखाया और उनको समझाया और ख़ुद उस पर अमल करके दिखाया, तो ये सारी बातें आपकी सुन्नत मुताहरा है। तो इसका वजाहत करने के बाद हजूर ने फरमाया कि हदीस तो 100-150 साल के बाद जमा की गई, मगर सुन्नत का कुरान शरीफ के साथ ही वजूद था। मुसलमानों पर कुरान शरीफ के बाद बड़ा एहसान सुन्नत का है। खुदा और रसूल की ज़िम्मेदारी का फ़र्ज़ सिर्फ दो अमर थे और वो ये कि खुदा ताला कुरान को नाजिल करके मखलूकात को वज़रिया अपने कौल के अपने मनशा से इतला दे। तो ये अल्लाह ताला ने कुरान के ज़रिए पूरा किया, फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस कुरान पर अमल किया और आपकी अमली रविश और तरीक को सुन्नत कहा जाता है। फिर इसके बाद हदीस का मर्तबा आता है और इसके लिए हुजूर ने हदीस का ताईदी मुकाम के अल्फाज बयान फरमाए हैं और फिर वजाहत करते हुए फरमाते हैं कि हाँ, तीसरा ज़रिया हिदायत का हदीस है, क्योंकि बहुत से इस्लाम के तारीखी और अखलाकी और फ़िकह के अमूर को हदीसें खोल कर बयान करती हैं। और नीज़ बड़ा फ़ायदा हदीस का ये भी है कि वो कुरान की खादिम और सुन्नत की खादिम है, यानी हदीस कुरान की भी खादिम है और सुन्नत की भी खादिम है। और फिर आप फरमाते हैं कि कुरान खुदा का कौल है और सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़ेल है और हदीस सुन्नत के लिए एक ताईदी गवाह है। ये अल्फाज बहुत काबिल तवज्जो हैं, मैं दोबारा पढ़ता हूँ। आपने फरमाया कि कुरान खुदा का कौल है और सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़ेल और हदीस सुन्नत के लिए एक ताईदी गवाह है। ये तीन दर्जात आपने बयान फरमाए कि मुसलमानों की हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने तीन ज़रिए आपको अता किए हैं, एक कुरान है, एक सुन्नत है और एक हदीस है। और इसी तरतीब में आपने इनकी वजाहत फरमाई। हुज़ूर फरमाते हैं कि हदीस कुरान और सुन्नत के लिए ताईदी गवाह है। तो बस हदीस की कदर ना करना गोया एक उज़्वे इस्लाम का काट देना है। हर एक का अपना अपना मुकाम और मर्तबा है, कुरान सबसे पहले, सुन्नत उसके बाद, क्योंकि वो अमली शक्ल है जो
जो कुरान मजीद के अहकाम की रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई, और फिर उसके बाद जब उसको बयान किया लफ्ज़ों में तो वो हदीस कहलाता है। तो आप मजीद फरमाते हैं कि हदीस की कदर करो और इनसे फ़ायदा उठाओ कि वो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब हैं, और जब तक कुरान और सुन्नत उनकी तकज़ीब न करे तुम भी उनकी तकज़ीब हरगिज़ न करो। तो ये वो हिदायत और रहनुमाई है जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने इन तीन उमूर के बारे में फरमाई है। इस सिलसिले में आखिरी बात यह है कि आपने फरमाया कि अगर हदीस ज़ईफ़ हो दर्जे की भी हो, बशर्ते के वो कुरान और सुन्नत और ऐसी हदीस के मुखालिफ नहीं जो कुरान के मुआफिक हैं, तो इस हदीस पर अमल करो। तो ये हिदायत के तीन तराए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी जुमात के सामने पेश किए हैं। चुनाचे रमज़ान में हम देखते हैं कि इन ज़राए पर हम सब को पूरी तरह अमल करना चाहिए। कुरान मजीद सबसे मुकद्दम है, फिर सुन्नत है, फिर उसके बाद हदीस का दर्जा आता है। इसीलिए दरस कुरान भी होता है, सुन्नत पर अमल भी होता है, और फिर दरस हदीस भी होता है। अल्लाह ताला हमें बेहतरीन रंग में यह नुक्ता समझने और इसके मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।